सो गाइस फिर से Realme का आपको Realme X अपडेट आ चुका है। ये आपको अपडेट है अप्रैल वाला। और गाइस अप्रैल के अपडेट के साथ बहुत ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स थी वो आपको फिक्स हो गई हैं। एक बार आप इस चेंज लॉग को देखोगे तो समझ में आएगा कि Realme ने कितना ज़्यादा आपको अपडेट्स के ऊपर काम किया है। याद होगा आपको लास्ट वाले अपडेट में भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी और जो आपका दुख था भाई वो कमेंट सेक्शन में दिख रहा था। सो अगर बात करते हैं प्रॉब्लम्स की तो बैटरी का प्रॉब्लम था, PUBG में साउंड का बहुत बड़ा प्रॉब्लम था भाई, और उसके बाद सॉन्ग सुनने में वाइब्रेशन का कुछ इशू आ रहा था, वो था एक प्रॉब्लम। और आपको यहाँ पे स्क्रीन लाइटिंग इफेक्ट नहीं आ रहा था बहुत लोगों का, कुछ लोगों का भाई वॉलपेपर नहीं आ रहा था, लाइव वॉलपेपर। तो ये सब प्रॉब्लम्स थी भाई इसमें, और ये सारे प्रॉब्लम्स ऑलमोस्ट फिक्स हो चुके हैं। सो स्टार्ट करते हैं न्यू फीचर्स के साथ जो कि आपको Realme X में आ चुका है। और मेरे को भाई न्यू फीचर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं। जो सबसे पहला फीचर है गाइज वो आपको यहाँ पे डॉक वॉल्ट करके एक एप्लीकेशन ऐड किया गया है। जो आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, हर एक चीज़ वो आप कभी भी अपने जेब में लेकर घूमोगे तो प्रॉब्लम रहती है। मम्मी बोलती है कि भाई बेटा गिर जाएगा, मत लेके जा बाहर। तो भाई वो काफ़ी ज़्यादा रिस्की चीज़ होता है, ऑनेस्टली मैं बता रहा हूँ। बहुत बार गिरा भी होगा, आप लोग को पक्की बात है मालूम होगा। अगर आपका गिरा है तो कमेंट सेक्शन में बताओ यार, सबको थोड़ा सा जागरूक करो। सबसे पहली बात गाइस, डॉक वॉल्ट को काफ़ी ज़्यादा सेफ बनाया है उन्होंने, स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते हो। और जैसे आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको वेलकम बैक लिखेगा, जैसे कि मेरा नाम लिख रहा है वेलकम बैक शाकिब। आपको यहाँ पे पासवर्ड आएगा और यहाँ पे स्क्रीन या फिर फिंगरप्रिंट सेंसर लगा लो और उसके बाद आपका यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। तो जैसे कि मेरा आधार कार्ड ऊपर में दिख रहा है कि वो एडेड है, बाकी सारा चीज़ यहाँ पे आपको एडेड नहीं है तो यहाँ पे दिख नहीं रहा है। तो आपको यहाँ पे आधार कार्ड में आपको देखना चाहूँगा, पूरा दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको नहीं दिखाऊंगा यार, मैं क्यों दिखाऊँ आपको। सो ये वाला एप्लीकेशन भाई मेरे को बहुत तगड़ा लगा। और ऑनेस्टली मैं बताऊँ तो मैं थैंक्स कहना चाहता हूँ Realme का। मैं पक्की बात ट्विटर पे ट्वीट करूँगा इनको थैंक्स लिख के। और दूसरा न्यू फीचर भाई अप्रैल का सिक्योरिटी अपडेट, मतलब कि सिक्योरिटी अपडेट जो आपको मोबाइल हल्का सा बेटर सिक्योर कर देता है। हल्का से एक न्यू कोड वहाँ पे आ जाता होगा तो इसके बाद सिक्योर हो गया है, तो वो मैं हल्का सा नोटिस करा दिया मैंने आपको। और तीसरा जो मेन अपडेट है भाई वो है चार्जिंग एनिमेशन का, जो बेसिकली Realme X2 Pro और X2 में देखा मैंने और X50 में भी ऑफकोर्स। तो उसमें क्या था कि डेसिमल करके एक चार्जिंग एनिमेशन होता है, उसमें आपको एक्यूरेट चार्जिंग दिखाता है कितना ज़्यादा चार्ज हो रहा है। और मैं ऑनेस्टली बताऊँ तो मैं उसका फ़ैन टाइप का हूँ, मेरे को वो बहुत सेक्सी लगता है। और वो चीज़ भाई Realme X में आ गई है, तो हाँ मस्त चीज़ है ये, उसको यूज़ करना आपको मज़ा आएगा, पक्की बात है। और आपको यहाँ पे गेम स्पेस को मैंने यूज़ किया और गेम स्पेस भी काम कर रहा है। बहुत लोगों का भाई इशू आ रहा था, मतलब कि जो नोटिफिकेशन है वो पक्की बात है ब्लॉक हो रहा है, और बहुत लोगों ने बोला कि ब्लॉक नहीं हो रहा है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो मैं बता रहा हूँ आपको। इसका सबसे अच्छा तरीका है कि गेम स्पेस में जाओ, PUBG को रिमूव करो वहाँ से और दोबारा ऐड करो, पक्की बात है वो काम कर जाएगा। और भाई डार्क मोड का एक फीचर होता है फोर्सफुली डार्क मोड, मतलब कि बहुत सारे ऐप्स में डार्क मोड का ऑप्शन नहीं होता है। स्टिल अगर आपके मोबाइल के अंदर डार्क मोड है तो उसमें भी काम करता है। ये वाला फीचर भाई Realme में नहीं था और इस अपडेट के बाद वो आ चुका है। डार्क मोड में अंदर जाओगे आप तो वहाँ पे आपको दिखेगा। तो मैंने इसको ट्राई किया, अपनी एक एप्लीकेशन है फ्रेश वॉल करके, उसके अंदर डार्क मोड नहीं है, तो उसमें डार्क मोड काफ़ी सही काम कर रहा था और मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। तो ये सारे कुछ फीचर्स थे जो कि न्यू ऐड हुए हैं और मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, खासकर वो डॉक वॉल्ट वाला भाई बहुत तगड़ा है। तो कुछ स्मार्ट बंदों ने कमेंट किया था कि क्या क्या प्रॉब्लम आ रही है उनको, तो उन सारे प्रॉब्लम्स को मैंने उठा लिया है यहाँ से कमेंट सेक्शन से। तो सबसे पहले बात करते हैं अगर बैटरी ड्रेन की, तो बैटरी ड्रेन इशू था और बैटरी चार्जिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो हो गया था। सो मैंने आपको चार्जिंग टेस्ट किया, यहाँ पे आपको 15 मिनट के अंदर ये 21% ये चार्ज कर दिया था आराम से, आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो। तो भाई अपडेट के बाद मेरे को ऐसा लगता है कि चार्जिंग भाई इम्प्रूव हुई है। पूरे तरीके से फिक्स मैं इसको नहीं कह सकता हूँ, लेकिन हाँ इम्प्रूवमेंट भाई कह सकता हूँ। और Realme UI जब से आए भाई चार्जिंग बहुत ज़्यादा बेकार हो गया था और ड्रेन इशू भी आ रहा था। अगर बात करते हैं ड्रेनिंग इशू की भाई, तो मेरे को आपको 1 घंटे के अंदर 12% का ड्रेन देखने को मिला है। 1 घंटे में मैंने आपको वीडियो देखा था, नॉर्मल चैटिंग वैटिंग की थी और नॉर्मल जो मोबाइल यूज़ करते हैं वो क्या था, गेम बिल्कुल नहीं खेला था उसमें। तो 1 घंटे में 12% भाई थोड़ा सा ज़्यादा मेरे को फील हो रहा है स्टिल। अब बात करते हैं PUBG में साउंड इशू की भाई, इसके लिए मोबाइल नीचे रखना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आया था भाई। लॉकडाउन में PUBG इशू आ रहा था और इतना बेकार इशू था कि PUBG खेलने का मन नहीं कर रहा था। तो भाई यहाँ पे ये वाला इशू फिक्स हो गया है और इसको चेंज लॉग के अंदर भी मेंशन किया है Realme ने कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में जो साउंड लैग आ रहा था उसको फिक्स कर दिया है। तो भाई मैंने PUBG खेला, आराम से 1 घंटे ज़्यादा खेला है मैंने, और वहाँ पे इशू बिल्कुल भी नहीं है। 100% मैं कह सकता हूँ आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट पूरा आ रहा है। और जो मोनो ऑडियो होता है जो डिफ्रेंशिएट करता है दोनों ऑडियो चैनल्स को, उसमें भी भाई पूरा डिफ्रेंशिएशन मिल रहा है वहाँ पे। तो भाई मैं कह सकता हूँ कि PUBG का जो साउंड लैग है वो फिक्स हो गया है। अब बात करते हैं, सो गाइस आप लोग भी PUBG खेलो और मेरे को बताओ फिक्स हुआ है या नहीं हुआ है, क्या मेरे को ऐसा लग रहा है।
लेकिन 100% मैं कह सकता हूँ कि फिक्स हो गया है। और थर्ड इशू आ रहा था आप लोग को स्क्रीन लाइटिंग इफेक्ट काम नहीं कर रहा था। तो भाई ऑनेस्टली मैं बताऊँ तो मेरा भाई आराम से काम कर रहा था, नोटिफिकेशन आ रहा था, शो कर रहा था बहुत आसानी से, और इस अपडेट के बाद भी स्क्रीन लाइटिंग इफेक्ट आराम से काम कर रहा है। स्टिल अगर आपका काम नहीं कर पा रहा है तो आप दो काम कर सकते हो, या तो मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लो या फिर स्क्रीन लाइटिंग इफेक्ट को ऑन और ऑफ करके देख लो, हो जाएगा फिक्स यार। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी ऑन रखना भाई, तभी जाके काम करता है प्रॉपर्ली वो। और चौथा इशू था भाई फिंगरप्रिंट सेंसर का। तो बेसिकली हो क्या रहा था, मेरे साथ भी ऐसा हुआ था कि जब भी मैं अनलॉक कर रहा था तो अनलॉक होने के बाद 1 सेकंड का पॉज लेता है और उसके बाद लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर दिखाता है, उसके बाद फिर ऑन होता है। बड़ा अजीब सा इशू था भाई, मतलब कि डिस्क्राइब करने में कितना डिफिकल्ट हो रहा है। तो भाई ये वाला भी इशू फिक्स हो गया, एक बार दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे आपको अनलॉक किया, आराम से हो जा रहा है। और भाई फिंगरप्रिंट सेंसर भी काम हल्का सा स्लो कर रहा था, वो आपको फिक्स हो गया यहाँ पे कह सकता हूँ मैं। तो ये काफ़ी अच्छा हो गया। तो बेसिकली भाई ऑलमोस्ट जितने भी मैक्सिमम इश्यूज़ थे वो फिक्स हो गए इस अपडेट के साथ। अब भाई एक इशू स्टिल मेरे को लग रहा है यहाँ पे है, वो है भाई वाईफाई और ब्लूटूथ में ऑन ऑफ में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है। खासकर ब्लूटूथ में भाई ऑन कर रहा हूँ तो कम से कम 10 से 15 सेकंड ले रहा है। और आपको भी ब्लूटूथ और वाईफाई में ऐसा कुछ इशू आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, कमेंट पूरा खुला है आपके लिए। और गलती से अगर आप ये सोच रहे हो कि अपडेट करना चाहिए नहीं, तो पक्की बात अपडेट कर लो आराम से, काफ़ी अच्छा अपडेट है, बहुत सारा लैग आपको फिक्स हो गया है, इशूज़ फिक्स हो गए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करके अपने साथ जुड़ सकते हो और नेक्स्ट वाले अपडेट की वीडियो भी आ जाएगी। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, और पबजी साउंड वाला भी वीडियो देख लेना। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।